तो और जैसे सर कि अभी फिलहाल में मुंबई में एक हुआ था। हाँ, वो आप जैसे फिल- अगर पूछता है ना कुछ इसके बारे में, तो आप हमेशा एक एक सैंपल दे सकते हो। तो मैंने इसका एक वीडियो भी डाला शॉर्ट में, तो मुझे नहीं लगता अब देखने की ज़रूरत होगी, क्योंकि उसमें भी मैंने वही सब बताया है। तो ये आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट है, और जब कोई भी बड़े एग्ज़ाम में जाओगे तो आपको पूछ सकते हैं। कभी आप ऐसे ही बता सकते हो कि मैंने इसके बारे में पढ़ा था, ऐसा ऐसा है, तो अच्छा रहता है। और ये अभी ऐसा तो है कि हिस्ट्री में इतने मोमेंट तो हुए नहीं, ये इंपॉर्टेंट वाले मैंने आपको बता दिए हैं। ठीक तो है, ठीक है सर। अब मैं यहाँ पे साउंड में चल देता हूँ। तो मेरे पास एक सॉफ्टवेयर है यहाँ पे, ऑडिसिटी, बहुत अच्छा है। इसके 3 4 5 वीडियो मैंने डाले हैं, और भी 5 6 10 डालने वाला हूँ मैं। तो एग्ज़ाम हो भी जाएंगे तो अभी आप वो चैनल में देख सकते हो। मैं पता नहीं, मैंने ये लिंक तो भेजी थी, एक बार और दे देता हूँ मैं, जस्ट अ मिनट। यहाँ पे था यार वो, आप लोगों के एक भी वीडियो नहीं थे वहाँ पे। मैं इसके UI UX के वीडियो डालने वाला हूँ। और ये सारे इन्होंने ही बनाया था, तो छुट्टी के लिए बनाया था ये। अभी पता नहीं कितने दिन रहेगा ये चैनल, लेकिन इसमें वो सारी चीज़ें थी। ये है। हाँ, ये क्या पूछ रहा है यार। तो ये कहाँ है इसका चैनल, यहाँ से है क्या, या वीडियो? हाँ, ये देखो, ये वीडियोस मैंने डाले हैं, जो मैं साउंड पढ़ाने वाला हूँ उसके कुछ वीडियोस डाले हैं। हाउ टू रिमूव बैकग्राउंड नॉइज, ठीक है ना। टूल्स एंड इंटरफेस, बेसिक टूल एंड इंटरफेस भी डाला है मैंने यहाँ पे, अभी खुद का ही बना के डाला है। व्हाट इज़ पॉज स्ट्रेस इन दिस, एंड बेसिक बेसिक टूल्स इन ऑडिटिविटी दूसरा भी डाला है। एंड क्रिएट एन एनिमेशन यूजिंग लेयर्स, अच्छा ये दूसरा है। क्रिएट स्मोकिंग। तो यहाँ पे मैं 5 10 वीडियो और डालने वाला हूँ। तो आपको अगर टाइम मिलेगा बाद में भी आप देख सकते हो। ये समझ में आ गया आपको? ये लिंक मैं एनीवे शेयर कर देता हूँ आपको स्काइप पे, तो आपको समझ में आएगा। तो ये भी आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो मेरी स्क्रीन तो आपको दिख ही रही है, मैं यहाँ पे चालू करता हूँ। अब ये चालू हो गया, तो इसमें मैं आज एक बार बेसिक एक सिंपल सा, देखो, साउंड एक रिकॉर्ड करता हूँ मैं, उस साउंड को कुछ करके दिखाता हूँ लाइव, तो अच्छा रहेगा, दिखता हूँ मैं। हाँ चलो, तो मैं यहाँ पे एक साउंड रिकॉर्ड करता हूँ, उसका ही बताता हूँ। बेसिक टूल्स में एक बार रिपीट करूँ क्या 2 मिनट में? यस या नो बोलो, इसमें कोई भी लिख दो। ऑडिसिटी के बेसिक टूल्स रिपीट करूँ क्या एक भी, कि आप देख लोगे उसमें? नहीं सर, वो आपने जो पीडीएफ भेजा ना वो पढ़ा हमने। हाँ, तो मैं आगे का खुद का रिकॉर्ड करके कुछ बनाता हूँ सिंपल, जैसे कि आप कैसे कर सकते हो, है ना। तो सिंपली मैं ठीक है बताता हूँ। सर, ठीक। तो अब देखो, जैसे यहाँ पे है ना, ये दिया हुआ है यहाँ पे, तो इसको मैं जैसे ही दबाऊंगा तो यहाँ पे अपने आप वो आ जाएगा। अब ये मालूम है कि 2 प्रकार के होते हैं, मोनो स्टोरियो, तो मैं स्टोरियो ले रहा हूँ, तो यहाँ पे कुछ रिकॉर्ड करता हूँ। तो ये सिंपली मैंने किया है, तो इसमें एक अच्छी चीज़ मैं बताता हूँ। तो ये सिंपल ही साउंड है मेरा। तो रिमूव, अगर मेरे को ये रिमूव करना, तो आपको तो मालूम ही, अब चल गया होगा। नॉइस रिमूव के लिए सबसे इजी तरीका है कि जैसे मैं साउंड लिया तो सबसे पहले इसे जूम करना पड़ेगा। तो अगर मैंने ये लिया तो आपको पता है कंट्रोल प्लस करके ये कंट्रोल 1 कंट्रोल 2 कंट्रोल 3 कर सकते हो जूम लेवल के लिए आप, है ना। तो कंट्रोल 1 किया मैं, ताकि आपको दिखे। तो नॉइस के लिए मैं भाई कई बार इफेक्ट डाला, लेकिन फिर भी बता दूं, पहला रहता है कि जब हमें नॉइस, नॉइस होती क्या है यार, ये बताता हूँ। तो देखो, हम कहीं ना कोई चीज़ तो रिकॉर्ड कर रहे होंगे। जैसे मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अपने रूम पे कर रहा हूँ, तो यार रूम का कोई ना कोई नॉइस होता है, उधर पंखा चलते रहता है, पर्दा है खड़खड़ाना, या कुछ पर्टिकुलर एसी या कुछ चल रहा है, तो उसका एक ना एक साउंड होता है जो हमको बेसिक कान में दिख सुनाई नहीं देता, जब हम ऐसे जीते रहते चलते रहते हैं। लेकिन वो साउंड हमारा सॉफ्टवेयर को पता चल जाता है। इसलिए हम कुछ भी बनाते हैं ना, तो 2 या 3 सेकंड के लिए वहाँ पे रुक जाओ, उसके बाद आप साउंड रिकॉर्ड करो। तो ये देखो, रुकोगे तो ये साउंड आपको ऐसा कुछ मिल जाएगा थोड़ी बहुत। तो इसी को नॉइज़ बोलते हैं, और इसको नॉइज़ क्लियर के आपको ऑलरेडी मैंने बताया, फिर भी 2 स्टेप बताता हूँ। पहले जाके आपको नॉइज़ रिकॉर्ड करना होता है, नॉइज़ रिकॉर्ड करना होता है, ये बोल रहा हूँ मैं सॉफ्टवेयर को, प्लीज़ मेरा ये वाला नॉइज़ जो मैंने सिलेक्ट किया है आप अपने दिमाग में डाल लो। डाल लिया, उसने डाल लिया।
फिर मैं जाते ही बोलता हूँ कि भैया आपने जो दिमाग में डाला है ना नॉइस, वो नॉइस सब जहाँ जहाँ मिलेगा उसको डिलीट कर दो, रिमूव कर दो। फिर मैं गया इफेक्ट में और फिर मैंने यहाँ पे गया नॉइस में, और ये इसके दिमाग में डाला था ना मैं, ये इसका दिमाग है, तो ये देखो यहाँ पे, और मैंने बोला भैया प्लीज़ रिमूव कर दो, तो ये रिमूव कर दिया। तो देखो ये अब नहीं है। ये हो के नॉइस आपको क्लियर हो गया। अब यहाँ पे जाऊँगा तो ये भी समझ में आएगा कोई पर्टिकुलर। हाँ, अब मैं आज ये चीज़ बताता हूँ कि अगर ये साउंड है मेरा, तो आप इसे यहाँ से जाके टूल्स में जाके आपको डिफरेंट टाइप होंगे। तो आप अभी देख रहे हो ये कैसा है, ये है। तो अगर मैं चाहूँ तो अभी स्ट्रेच मैंने जैसे कि एक इसके पहले वाले में था, ये पॉल स्ट्रेच कर सकते हो, इसे लॉन्ग टाइम पे ले जा सकते हो। तो मैं यहाँ से प्रीव्यू भी देख सकता हूँ, बट मैं थोड़ी सा जल्दी ले रहा हूँ क्लासेस, क्योंकि ऑलरेडी आपकी बहुत सी क्लासेस है। तो मैं डायरेक्ट ओके करता हूँ। अभी आप देखिएगा, हैं पहले वाला साउंड आपको याद होगा, लेट मी लिसन। आप लोग को साउंड सुनाई दे रहा है ना मेरे कंप्यूटर का? ठीक है। हाँ सर। हाँ, तो अभी मैं कंट्रोल एफ करता हूँ, फिट टू विंडो, कंट्रोल एफ फिट टू विंडो। अभी फिलहाल मैं इतना रिमूव कर देता हूँ ताकि आप लोग को भी अच्छा लगे। तो ये मैंने रिमूव कर दिया है। अब मैं आता हूँ यहाँ पे। तो आपको पहला वाला अगर साउंड याद होगा तो आपने देखा होगा कि नाउ मैंने ये साउंड बनाया है जो कि आपकी बाइक या गाड़ी या कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट है। अभी आप बोलोगे सर ये नॉइस तो ठीक है, लेकिन लास्ट में फेड आउट हो जाए तो सर मज़ा आ जाएगा, क्योंकि लास्ट में देखो ये इतना और निकालूंगा, ये निकाल देता हूँ। तो ये और फैड होगा अगर थोड़ी सा तो अच्छा है। तो उसके लिए दो ऑप्शन है, एक तो मैं सिलेक्ट करके फैड कर सकता हूँ, अदरवाइज मैंने पूरे को सिलेक्ट किया तो मैं जाऊँगा टूल्स में, सॉरी मैं इफेक्ट की बात कर रहा हूँ। तो मैं जाऊँगा इफेक्ट्स में, यहाँ पे फैड आउट और फैड इन मिलेगा। ये फैड इन है, तो वैसे तो मुझे फैड आउट बताना था, बट लेट मी टेल यू फैड इन फैड आउट बोथ। तो अगर मैंने फैड इन किया तो देखना ये फैड इन हो गया, यहाँ से ये दिख रहा है। अभी मैं देखता हूँ ये है ना। अब देखो ये साउंड मैंने अपने माउथ से निकाली थी, लेकिन देखो साउंड कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। अभी मैंने सारी चीज़ें सिलेक्ट की फिर से, और फिर से जाऊँगा फैड आउट कर देता हूँ। तो चलो हम सुनते हैं एक बार फिर से। अब देखो लगा, ये आपको फील हो रहा है ना। तो अगर ये साउंड मेरा ऐसे हो गया तो ये मेरा बनाया हुआ खुद का साउंड है, मैं किसी चीज़ में यूज़ कर सकता हूँ। और इसे मैं इवन अपनी अगर खुद का मेरा ब्लॉग होगा या फेसबुक है तो उधर पे मैं डाल सकता हूँ कि यूज़ दिस साउंड फ्री ऑफ कॉपीराइट। तो ये मेरा खुद का है, मैं जाके इसे सेव कर सकता हूँ। चलो अभी इसको और बेटर करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे जाऊँगा इको में। तो पहली चीज़ तो अगर ये पूरा हो गया तो इसको नॉर्मलाइज कर सकते हो, ये देखो नॉर्मलाइज कर सकते हो, यहाँ पे आएगा नॉर्मलाइज। तो ये क्या करता है, प्रीव्यू करता हूँ। ये नॉर्मलाइज कर देता है, ये देखो क्यों, कंट्रोल जेड करता हूँ। अभी देखो इसकी जो फ्रीक्वेंसी है, जो वेब्स हैं कम दिख रही है। अगर ये नॉर्मल रहेंगी तो उस पर यूज़र समझ सकेगा, उस पर काम कर सकेगा। तो मैं इसे जाऊँगा, और ये बहुत इफेक्टिव भी होता है, करना पड़ता है। इफेक्ट में गया एंड आई विल गो टू द, कहाँ गया था मैं, यहाँ पे क्या करने बोल रहा था यार मैं, नॉर्मलाइज कर दूंगा। तो ये नॉर्मलाइज मैंने कर दिया। तो अभी मेरा साउंड इतना ये हुआ। अभी बोलोगे सर इसी वॉइस को और भी बेटर कर दो। मैं जाता हूँ इफेक्ट्स में, फिर से नॉर्मलाइज किया था मैंने, यहाँ पे एक और मिलेगा आपको डिस्टॉर्शन। तो अब डिस्टॉर्शन में पहले आप प्रीव्यू देख लीजिए इसे थोड़ी सा। तो मैं क्या कर सकता हूँ इसका, या फिर एक काम करता हूँ डिस्टॉर्शन के पहले इसे एक चीज़ और लेता हूँ, थोड़ी सा वो होता है इसमें चेंज, डिस्टॉर्शन कंप्रेसर भी नहीं चाहिए था, फिल्टर कर्व है क्या ये, हाँ मिल गया। सो याद रखिए कि फिल्टर कर्व है, पुराना जो सॉफ्टवेयर था एडोसिटी का, अगर आपके पास पुराना कोई सॉफ्टवेयर हो तो उसमें ये फिल्टर कर्व नहीं था, उसमें इसका नाम कुछ और था। लेकिन ये जो नया सॉफ्टवेयर है उसमें उसको चेंज करके फिल्टर कर्व किया गया है। तो डोंट बी अवॉइडेड, मैं भी शायद आप लोग इसी साल यूज़ कर रहे हैं। तो ये फिल्टर कर्व मिलेगा, इस पर आपको ये फिल्टर कर्व में जाके ये पूरा इसका एंगल है, आप यहाँ से एंगल उसके चेंज कर सकते हो। ये तो ये मैंने थोड़ी सा चेंज किया। आई विल गो टू द प्रीव्यू।
आपको देख रहा है? अभी मैं कई बाद में बोलूँगा तो ये साउंड ऐसा लगेगा भी नहीं कि किसी ने अपने मुंह से निकाला है। समझ में आ रहा है? तो ये फ़िल्टर कर्व है। तो इसमें एक इसकी खास चीज़ रहती है कि फ़िल्टर के ये कितने हर्ट्ज़ पे कितनी कितनी फ्रीक्वेंसी रहती है उसके लिए होती। वंस यू विल क्लिक हेयर यू विल फाइंड दैट्स नोट्स एंड यू अकॉर्डिंग टू द नेट यू नोट्स यू कैन वर्क ऑन दैट पर्टिकुलर पोर्सन। तो मैं एक कर्व दिखाता हूँ मेरे पास जो आइडिया तो मेरे पास ये। तो ये कर्व है। इसके एक अच्छी चीज़ है कि मैनेज में जाओगे, फैक्ट्री रीसेट पे जाओगे तो ये मैं डिफ़ॉल्ट करूँगा तो ये देखो ये हो जाएगा। अभी जो है ये बाय डिफ़ॉल्ट था, जब पहले जब आओगे तो आपको ऐसे ही रहेगा। इसमें भी आप ये देख रहे हो ये तो ऊपर नीचे का जो अगर कर्व ज़्यादा ऊपर करना है तो आप ले सकते हो। तो लेट मी डू वन थिंग हियर, मैंने थोड़ी सा ऊपर तो ले लिया। अभी मैं क्या करता हूँ यहाँ पे जाऊँगा, इसमें प्रीसेट मिलेंगे आपको। तो ये देखो ये कुछ प्रीसेट भी हैं यहाँ पे। ट्रिपल बूस्ट कर देता हूँ एक बार। ये तो इस प्रकार से आप अपने इसको थोड़ी सा आपको इसमें खुद भी एफर्ट लेने होंगे, थोड़ी सा आपको सीखना होगा। तो ये मेरा साउंड है। अभी मैं क्या करता हूँ, अगर मैंने ये साउंड लिया यहाँ पे तो मैं इसे कंट्रोल डी कर सकता हूँ मैं। और अभी हाँ, तो ये कंट्रोल डी करूँगा तो ये डुप्लीकेट हो चुका है यहाँ पे। अभी इस साउंड को क्या करूँगा, मुझे ड्रैग करना तो मैं यहाँ पे इससे सिलेक्ट करूँगा इस साउंड को। फिर से बता देता हूँ मैं, इस साउंड को पूरा सिलेक्ट किया। अब यहाँ पे जाऊँगा और ये अब ये साउंड को मैं यहाँ पे ले सकता हूँ। ये इस साउंड को यहाँ पे ले सकता हूँ मैं। ये तो मैं इसको शिफ्ट टूल कहलाता है, यहाँ पे आपको मिलेगा। इससे आप इस साउंड के दो तीन पोर्शन बना सकते हैं। तो ये मैंने ये ऐसे करके ड्रैग करके देखो ऊपर भी चले गया ये। तो फिर से मैं बता देता हूँ, मैं यहाँ पे कंट्रोल डी किया, पहले पिक में किया, याद रखना ये छोटा सा है ना, यही एक प्रकार का पिक टूल है। तो फिर मैंने ये यहाँ से सिलेक्ट किया इसे और जस्ट सेलेक्ट करके कंट्रोल डी करूँगा तो ये नीचे मिल जाएगा मुझे साउंड। और फिर नीचे मिलने के बाद ये देखो बहुत नीचे तक आते रहता है, आपको ये सिर्फ याद रखनी होगी। तो इसके लिए कई लोग ऐसे कंप्रेस भी कर लेते हैं इसे, यू कैन डू इट। ये तो आपको पूरी की पूरी दिखती रहेगी। इसका कीवर्ड शॉर्टकट भी है, अभी मेरे को याद नहीं। तो यहाँ पे जाऊँगा तो मैंने ये लिया तो ये देखो ये आ गया। फिर इसे ड्रैग किया ऊपर ले गया, फिर इसे ड्रैग किया यहाँ पे ले गया। तो ये देखो ये अभी मैं ऐसे किया, मैंने वापस पिक पे क्लिक किया तो ये तो ये हुआ। तो क्या मैं ओवरफ्लो कर सकता हूँ? तो अगर ओवरफ्लो करना है तो आप कर भी सकते हो, अदरवाइज आप डायरेक्टली जाके ये रिमूव भी कर सकते हो। तो यू कैन डायरेक्टली गो देयर एंड यू कैन डिलीट लिटिल बिट। लेट्स मी स्टार्ट अगेन। तो ये बेसिक चीज़ें हो गई। तो चलो मैं एक बार फिर से रिकॉर्डिंग करके दिखाता हूँ कुछ और, तो आपको समझ में आएगा। गेमिंग के हिसाब से ये इसको मैं सेव कर दूँगा, नहीं है ज़रूरत नहीं, मेरे पास ज़्यादा फाइल हो जाएगी। हाँ तो चलो मैं फिर से ले लेता हूँ, नया है। तो इस बार आई कैन डू वन थिंग, मेरे पास आसपास जो भी मेरे कंप्यूटर के पास चीज़ें रखी है ना, मैं उससे एक साउंड क्रिएट करता हूँ, ठीक है। तो आप देख लो। फिर इसके बाद आपके पास अभी सॉफ्टवेयर तो है ही नहीं, तो आप मेरे वीडियोस देख के उस पर। तो मेरे पास दो चीज़ है, एक तो यहाँ पे स्टील है, ठीक है ना। तो मैं पॉलिश स्ट्रेस पे ही कुछ करने वाला हूँ, लेकिन आपको पहले सुनाता हूँ। तो इसके लिए मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ पहले। तो पहले मैं साउंड ले लूँगा मेरे रूम का, तो इसे चालू करके 3 सेकंड में कुछ नहीं करूँगा, फिर मैं साउंड क्रिएट करता हूँ, ठीक है। चलो ये वाला देखता हूँ मैं। तो ये देखो ये बेसिकली अभी यहाँ से सुनते हैं हम लोग, ठीक है। गिरने का है, इसको निकाल देता हूँ, ठीक है। ये हुआ, हाँ हाँ ये ठीक है। तो आप चाहो तो इसको रिमूव भी कर सकते हो, बट आई डोंट वांट दिस। अभी तो रिमूव भी आपको आने भी लगा। तो अभी देखो मैं ये लिया ना मैं, तो अभी मैं बताता हूँ। देखो ये साउंड देखो कितना, अब इसी साउंड को मैं कैसा बनाऊंगा, एक मैंने रखा है यहाँ पे कॉपी के लिए, यहीं पे जाऊँगा मैं और हमने जो पढ़ा था उसी का यूज़ करके अभी मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो ये 6 है, मैं यहाँ पे ज़्यादा 8
8 या 9 करता हूँ, उतना होता कि नहीं देखना होगा। ये किया, तो अभी हम सुनते इसको हैं। ये देखो, ये था रियल साउंड है ना, लेकिन अभी का जो, तो इसी को मैंने लिया अभी, और दूसरा वाला नहीं लेते अपन लोग। यहाँ पे ही जाऊँगा इफेक्ट का। तो नाउ मैं अब देखता हूँ कि जो मेरे बारीक सिकरिंग करके जो साउंड है, अब उसको मैं कैसे करके कुछ कर सकता हूँ। तो यहाँ थोड़ी सा मैं फैड इन लेता हूँ और मैं देखता हूँ कि क्या कम से ज़्यादा होगा। ये फैड इन तो फैड आउट समझ में आ गया, फिल्टर कर भी समझ में आ गया, ऑल स्ट्रेच कर लिया। इको है, इको ये है, इको है। तो एक साउंड के पीछे दूसरा सुनाई देगा। एक रूम है के अंदर जब हम कोई दूसरा साउंड होता है घुसता है, तो उसको हम लोग इको बोलते हैं। तो इको करता हूँ मैं यहाँ पे। तो 0.2 है, लेट मी स्टार्ट दिस वन ओनली। तो ये इको है। तो ये वाले इको तो इसलिए क्योंकि एक जैसा साउंड है, तो ये इको आ रहा है। जैसे अगर मैं दूसरा साउंड लेता हूँ, तो ये तो हो गया आपका इको का, ये भी हो गया। तो अभी मैं यहीं से आगे एक रिकॉर्डिंग और कर लेता हूँ, ठीक है। यहीं पे गया मैं। मेगैम्बो। तो ये मेरा साउंड मैंने एक और रिकॉर्ड किया यहाँ पे, मेगैम्बो। तो अभी देखो मैं क्या बता रहा हूँ, ये बो बो, सॉरी मैं ये भी लेना चाहता था, मेगैम्बो। तो ये लिया मैंने। इसी को अगर मैं लेता हूँ और इको करता हूँ, तो आपको दिखाई देगा क्या हो रहा है। मैं इसको भी इको करता हूँ, जस्ट अ मिनट। पहले अभी ये लिया मैंने। तो क्या करने वाला था, इफेक्ट में इको समझाना चाहता हूँ यहाँ पे मैं। तो ये इको मैंने यहाँ से 2 कर दिया। लेट मी स्टार्ट। ओके, देखता हूँ मैं लिया कि नहीं। ज़्यादा ले लिया शायद मैंने, बहुत ज़्यादा ले लिया 2। हाँ चलो फिर भी। दिख रहा है साउंड। तो फिर से ये हुआ आपका रिकॉर्ड। एक बार और रिकॉर्ड करके दिखा देता हूँ मैं। इट्स कॉल इको, इट्स कॉल इको। तो अभी मेरी एक बार साउंड आ रही है यहाँ पे, इट्स कॉल इको, इट्स कॉल इको। तो लेट मी स्टार्ट। तो ये मेरा है यहाँ से। चलो मैं दोनों ही को लेके दिखा देता हूँ। ये किया मैंने और इफेक्ट्स में जाता हूँ, इको किया। तो ये 2 है टाइम का, तो 0.5 लेता हूँ इस बार में। प्रीव्यू देख लेते पहले, ठीक है अपन। It's called इको। तो आपको इको सिस्टम अब समझ में आ गया है कि क्या है। अब इसका गन शॉट में कैसे यूज करते हैं वो बता रहा हूँ। तो अब यहाँ का इको भी मैं पुरानी वाली साउंड का लेता हूँ, जो अभी मैंने चेंज किया था। इको ले लेता हूँ यहाँ से और ओके करता हूँ मैं। ये समझ में आ रहा है। तो जब हम साउंड क्रिएट करते हैं, तो इस प्रकार के हैं। आपको पता होगा कि पहले असेसमेंट में उस समय तो सॉफ्टवेयर नहीं था मेरे पास। तो इस प्रकार से आप, आपके पास जो चीज़ें हैं उससे आप यूज़ कर सकते हो। तो अगर मेरे पास यहाँ पे प्लास्टिक का एक है और उससे मैं खुद का गन शॉट बनाऊँ, तो कैसे बनेगा पता नहीं आपके पास है कि नहीं ये सॉफ्टवेयर। आपको एक गन शॉट है, उसको इको करके बनाना है। जैसे कि सॉरी मैं तो चालू ही नहीं किया था रिकॉर्डिंग यार। देखता हूँ। हाँ चलो, इतने से साउंड को क्या कर सकता हूँ देखता हूँ मैं। तो मैंने यहाँ पे कंट्रोल 2, कंट्रोल 3, कंट्रोल 4 किया। ये लिया। तो मैंने इसे सबको सिलेक्ट किया। अब
देखता हूँ मैं, थोड़ी सा आपको भी गूगल करना होगा इसके लिए सब चीज़ें। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, देखता हूँ मैं, तू करूँगा तो नहीं, कोई नहीं। थोड़ी और, ये 1 हो पाएगा क्या? ओके ओके करता हूँ पहले। तो अभी आप देखो मेरे पास एटलीस्ट Ctrl+3 करता हूँ मैं, हैं। तो एटलीस्ट देखो मेरे पास क्या हो गया अभी यहाँ पे, एटलीस्ट मेरे पास फ्रीक्वेंसी आ गई थोड़ी सी ज़्यादा की मैंने, तो उसकी एम्पलीफाई बढ़ा दी ये। तो ये जो साउंड है ये मैंने लिया, इतना ही सा साउंड है, देखो 0 से काम कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। और फिर इसे मैंने थोड़ी सा 1 पॉइंट बढ़ा लिया ताकि मुझे समझ में आए, बढ़ ही नहीं रहे। अच्छा बोल रहा है कि इतना ऑडियो ही नहीं सिलेक्ट किया आपने, फिर भी इतना ही लेता हूँ मैं। नहीं यार ये नहीं होगा, मुझे तो बुम करके इसे इतने ही से साउंड को बनाना है। तो मैं देखता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। वो कहाँ गया मेरा, वो आते थे ना यार यहाँ पे, याद भी नहीं है उनको। तो इसको ही सिलेक्ट किया मैंने, इफेक्ट्स पे गया, एक और यार कंप्रेशन डिस्टॉर्शन, क्या डिस्टॉर्शन यहाँ से बने बनाए थे ना। इतना सा साउंड है तो एक लिया मैं, यहाँ से ही गया मैं, इफेक्ट्स में नॉर्मलाइज किया, रिवर्ब कर दूंगा तो देखता हूँ मैं। तो आपको थोड़ी सा इस पे एफर्ट लेके काम करना होगा। ये लिया मैंने, अभी इसको अब इको करके देखता हूँ थोड़ा सा। टेम्पो चेंज करते हैं। इको के बाद करूँगा तो हो जाएगा। तो यहाँ पे गया मैंने, इसी का थोड़ी सा साउंड का इको लिया, प्रीव्यू देखता हूँ। ये लिया। तो इस प्रकार से छोटे से साउंड को लेके ना, छोटा सा साउंड लेकर आप उसका काम छोटे से छोटे साउंड। यहाँ पे जो समझाने का मेरा उद्देश्य है वो है कि आप जब इफेक्ट्स में जाते हो तो एम्पलीफाई करते हो ना, तो आपको यहाँ पे अपने आप इसकी जो वेब्स होती है उस पर आप यहाँ से ऑलरेडी काम कर सकते हो। तो मैं यहाँ से जितना हो सका मैंने बढ़ाया है यहाँ पे। तो इस प्रकार से आप रिकॉर्ड करके आप भी इस पर कुछ काम कर सकते हो। ये तो अब हमने कितना छोटा साउंड लिया था और यहाँ पे आते, तो आप इसलिए अभी एक चीज़ और इसमें आप बताने वाला हूँ मैं, रिवर्स क्या होता है इसमें ये बताने वाला हूँ कि रिवर्स साउंड क्या होता है रिकॉर्डिंग के लिए।
तो रिवर्स के लिए ऐसा है कि दो प्रकार के रिवर्स होते हैं, एक साउंड होता है उसमें दो प्रकार के रिवर्स होते हैं। It's called echo. तो ये तो समझ में आ गया आपके। कंट्रोल W करता हूँ। अभी देखो मैं आपको ये भी समझ में आ गया। अब इसमें रिवर्स बताता हूँ क्या होता है ना। तो रिवर्स में दो प्रकार के रिवर्स लेता हूँ यहाँ में 1 2 3। तो एक तो ये हो गया रिवर्स की 1 2 3. अभी अगर इसे मुझे ठीक करना है, रिवर्स करना है, तो मैं क्या क्या कर सकता हूँ मैं बता देता हूँ। पहले तो ये लिया मैं, ये है, हाँ पहले तो पूरे के पूरे अगर सिलेक्ट किया और आप सोचते हो सर पूरा रिवर्स कर दीजिए ना एक साथ, तो मैं जाऊँगा, अगर यहाँ पे जाऊँगा रिवर्स में तो देखना क्या होता है। ये पूरा रिवर्स कर दिया, रिवर पे आ गया, सॉरी इफेक्ट्स में जाओगे रिवर्स मिलेगा, रिवर्स, ये पूरा रिवर्स कर दिया। अभी आप देखना क्या हो रहा है, Here's food now. ये पूरा रिवर्स हो गया। Here's food now. तो बोलोगे सर ये रिवर्स अगर ऐसा होता है तो इसका क्या है यार, काम क्या है, ये क्यों बना गया, तो मैं उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। तो मैं उसके लिए एक बार फिर से रिकॉर्डिंग करता हूँ। सो ये जो रिवर्स फॉर्मेट बनाया गया है वो इसलिए बनाया गया है ताकि हम गेमिंग टेक्नोलॉजी के लिए कुछ साउंड फ्रिक्वेंटली बना सकें। तो ये मैंने एक सिंपल सा साउंड रिकॉर्ड किया है। सो ये जो रिवर्स फॉर्मेट बनाया गया है वो इसलिए बनाया गया है ताकि हम गेमिंग टेक्नोलॉजी के लिए कुछ साउंड फ्रिक्वेंटली बना सकें। तो मैंने ये लिया, तो अगर मैं जाऊँगा यहाँ पे तो इफेक्ट करूँगा तो आप खुद समझ जाओगे इस टाइप का साउंड आपने कहाँ पे सुना है। तो मैं गया यहाँ पे और रिवर्स किया यहाँ पे, तो लेट मी स्टार्ट दिस। तो अगर इसी को मैं दूसरे स्टाइल से अच्छे से लूँगा तो आपने देखा होगा कि जो गेमिंग के जो कैरेक्टर होते हैं ना वो तो क्वैक इस टाइप की कुछ साउंड्स निकालते हैं। तो वो साउंड ऐसे ही किए जाते हैं, एक साउंड बनाया जाता है और उसको रिवर्स कर दिया जाता है, तो ऐसा लगता है कोई रॉबर्ट्स या कोई एलियन बोल रहा है। तो उसके लिए ये रिवर्स फॉर्मेट काम आता है। तो अगर मैं 1 2 3 को अगर 3 2 1 करना ही है तो कैसे करूँगा, अब मैं वो बताता हूँ। 1 2 3 तो ये किया। तो अगर इसके लिए करना है तो इसके लिए मुझे ये मैंने सेट किया यहाँ से और इसका यूज़ किया, इसे मैंने पूरा नहीं लेना है मुझे, कंट्रोल D किया, फिर मैंने गया इसको भी कंट्रोल D किया और इसको भी कंट्रोल D किया। तो आपको देख रहे हो ये देखो तीनों आ गए मेरे पास, 1 2 3 आ गए ये। तो अब इसके लिए क्या करूँगा मैं, फिर से ये पिक टूल है मेरा, अगर मैं इसको सिलेक्ट किया तो दो हैं, एक तो ये तरीका यहाँ से आप जा सकते हो, इसको मैंने ये सिलेक्ट किया और ये साउंड को यहाँ पे ले लिया, ठीक है ना। इसके बाद कौन सा है, ये हो गया 3, फिर इसको ले लिया 2, फिर ये होगा 1, ऐसे आप नीचे या ऊपर ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको बाद में कुछ चलेगा। तो ये हो गया मेरा सिंपल सा डेक। मैं वापस इस पिक टूल पे क्लिक करूँगा तब चलेगा। तो अगर मुझे ये रिवर्स करना है देन 3 2 1. ये आपका फॉर्मेट होता है। तो अगर मैं इस प्रकार से कुछ करूँगा तो आपको रिवर्स फॉर्मेट भी समझ में आ गया। तो इतनी जो चीज़ें बताई उतनी समझ में आ गई। कोई है ऑनलाइन कि चले गए हो? नहीं तो सर है। हाँ हाँ, तो मैं अब कल एक बार और ले लूँ क्लासेस, रहोगे आप लोग? अभी आपकी तो 3 घंटे की क्लासेस हो गई कंटिन्यू, मुझे लगता है और बहुत हो जाएगा, 6 बजने वाले हैं। तो कल एक बार और आ जाओ, साउंड की बेसिक चीज़ें बता दूंगा मैं कि क्या कैसे करते हैं, और कल मैं साउंड का ऑडियो का कैसे आपको टेस्ट बनाना है और एग्ज़ाम देना है वो भी बता दूंगा। इन्वायरमेंटल का तो समझ में आ गया ईजिली, अब ये कल मैं साउंड का बता दूंगा। हाँ सर ठीक है, कल आप पक्का आ जाओ, कल मैं ऐसा कुछ करूँगा कि आपको सारी ठीक है चीज़ें, और अभी चिंता मत करो, जो वीडियोज़ या कुछ छूटा हुआ है ना तो अभी छुट्टी के समय भी मैं वो यूट्यूब पे डालते रहूँगा। मुझे लगता है आपको मेरी लैंग्वेज भी समझ में आती है और आप लोग समझ जाओगे। ठीक है, ओके हाँ चलो सर। बाय बाय, थैंक यू यार, बहुत आज अटेंड किया आप लोग ने, 3-4 क्लासेस हो गई होगी आपकी, है ना। चलो थैंक यू सो मच, बाय बाय। बस ठीक है सर। बाय बाय सर। बाय बाय।
एक क्विज है उसको सॉल्व करके देखो और स्क्रीनशॉट मेरे को भेज देना। कि व्हाट्सअप भी करोगी तो चलेगा, मोबाइल से ही करो ताकि ना मेरे को समझ में आ पाए कि हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो उसका नंबर तो काउंट नहीं होगा, बस तुम कर पा रही हो कि नहीं। और दूसरा तो मेरा एग्ज़ाम ऐसा है कि मेरे को एग्ज़ाम के बारे में बताना है, तो मैं कब कब सबसे बात कर लूँ कि सबके सब मिल जाए। मिलते तो है नहीं, हर बार तो 3 या 4 ही लोग मिलते हैं। हाँ लेकिन एग्ज़ाम कैसे, एग्ज़ाम दे देते हैं लेकिन ना क्विज नहीं। एक्चुअली ये तो फाइनल एग्ज़ाम जब होंगे तो ये नहीं देंगे तो फेल हो जाएंगे, क्योंकि ये तो हेड ऑफिस वाले देंगे। जैसे जिस तू कर रही है ना अभी, लॉग इन करती है और दे देगी एग्ज़ाम। मेरे को लगता है 3 या 4 मिनट होंगे, तो अगर कोई नहीं किया तो वो फेल हो जाएगा, क्योंकि इसमें तो मेरा कुछ नहीं है ना। अगर क्लास में होता तो मैं पास भी कर देता। ये ऑनलाइन है, 1-1.5 घंटे का टाइम रहेगा, है ना। हाँ हाँ, ऑब्जेक्टिव 1 घंटे का टाइम, 15 रहेंगे। 2 एग्ज़ाम होने वाले, एक में 15, एक दूसरे में 15। हाँ क्या वो, अरे बच्चे वो बदमाश है वो, उन्होंने किया होगा। हाँ, वो इतने सारे बच्चे हैं ना, उनका तो पता नहीं। तो उन लोग देखे होंगे वो, ये बोले ये कहाँ से आ गए, जबकि इनवायर। हाँ तो एक काम करो, अपने ग्रुप में ना डाल दो कोई भी टाइम कल का 2 घंटे का। तुमको 1 घंटे का डाल दो इन्वायरमेंटल का। या आज अभी करूँगा तो मिलते हैं क्या, ज्वाइन कर लेते हैं। तो कल परसों कर लेते हैं ना अपन लोग, कल परसों। नहीं लेकिन मैं बोल रहा था कल परसों ना, कोई मैं अच्छे से समझा दूंगा एग्जाम कैसे देना है और क्या क्या आ सकता है ऐसे। तो मैं यही बोल रहा था, तो तुम एक ग्रुप में डाल दो फिर भी कल की क्लास का और परसों का एक साथ डाल दो। तो कौन सा टाइमिंग अच्छा हो सकता है तेरे अनुसार? सवेरे 10 से 11। हाँ तो लिख देना तू अपने हिसाब से, हिंदी इंग्लिश मराठी में डाल दे कि शनिवार 10 से 11 और रविवार 10 से 11, है ना। और सोमवार भी 10 से 11 ही। हाँ तो 10 से नहीं, 11 से 12 कर दे यार, ज़्यादा अच्छा है। नहीं, कल का भी 11 से 12, तीनों दिन का 11 से 12 अजय सर का लेक्चर है ना। कैसे एग्जाम होगा वो बताएंगे, प्लीज ज्वाइन कर लो। और तेरा जो ग्रुप है ना उसी में करूंगा, तो वो लिंक वही डाल देना, मेरे को भी व्हाट्सअप कर देना वही, है ना। 3-4 दिन का कंटिन्यू डाल दे, कब का, शनिवार रविवार सोमवार, ये डाल दे चलेगा, 3 दिन का डाल दे। हाँ तो हाँ हाँ, 11 से 12 कर दे, और मेरे को भी वो मैसेज भेज ही दे देना, तो वो रहेगा। हाँ हाँ, मैंने आज एडो, हाँ नहीं अभी मत बना, रखे रहे, मैं इमरजेंसी बताया हूँ तुझे ताकि तू बच्चों को समझा पाए। तू जाएगी ना गूगल करेगी तो बहुत सारे आते हैं, उसी में से कुछ चेंज चेंज करके। और कलर नहीं भी भरेगा कोई तो चलेगा, कोई कलर का कोई नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के पास कलर नहीं है ना। हाँ तो अच्छा है, तो तू देख तो कर तो सही। एटलीस्ट मैं ये तेरा बनाया हुआ ही पोस्टर एग्जाम्पल के लिए दे दूंगा बच्चों को कि इस टाइप का कुछ करो, है ना। चलो अच्छा, हाँ हाँ ठीक, और क्विज ज़रूर कर लेना तू कोई भी।
एक मिनट में ऑनलाइन ही हूँ, मैं चेक करता हूँ, रुको। एक ही मिनट है, क्या है, क्योंकि ना मेरे को याद है आज सवेरे, कल मैंने स्पेशली बात की थी, पिछली बार भी शायद हमारी बात हुई थी कि तुम्हारा काम नहीं करता है लॉगिन आईडी। हाँ, तो मैं उसका स्पेशली मैंने बनवाया फिर उनसे सर से बोल के, तो मेरे को याद है। हाँ, के किरण नायडू ना। अब एक मिनट, लॉगिन कर रहा हूँ, हो गया। हाँ, तुम्हारा काम करना है, मैं तुमको स्पेशली तुम्हारे व्हाट्सएप पे सब कुछ भेज देता हूँ कैसे करना है ना। और वो पीडीएफ भी भेजता हूँ जिसमें दिया है, तो तुम कोई भी एक क्विज ऑनलाइन सॉल्व कर लेना, उसका काउंट नहीं होगा, बस वो इससे पता चल जाएगा कि तुम्हारे लॉगिन में क्विज सॉल्व हो रहे कि नहीं, क्योंकि वही एग्जाम में आने वाले हैं सेम क्विज। नहीं, एक्चुअली हर सर लोग का अलग अलग है, लेकिन मेरा जो एग्ज़ाम है ना, और प्रिया मैम का, ये ऑनलाइन होंगे। मतलब एक क्विज़ रहेगा, 15 15 दो क्विज़। तुम्हारा एक पेपर लेता हूँ कि दो पढ़ाता हूँ? हाँ, तो एक मेरा एक ही क्विज़, दो क्विज़ होंगे मेरे आपके, है ना, जिसमें 15 15 क्विज़ रहेंगे ऑनलाइन। तो क्वेश्चन छोटे ही रहेंगे, चिंता मत करो, वो बन जाएंगे। उसके नोट्स भी मैं दे दूँगा, उसी नोट्स में से अंदर से होंगे कुछ। तो एक 30 नंबर का रहेगा और एक 50 नंबर का। तो 30 नंबर, 15 क्वेश्चन हुए, दो दो नंबर के, मतलब एक क्विज सॉल्व हो गया, एक एग्जाम हो गया, असेसमेंट 2। अब असेसमेंट 3 बचा, तो उसमें 15 क्वेश्चन रहेंगे और एक पोस्टर डिजाइन रहेगा, लेकिन पोस्टर नहीं, पोस्टर ऐसे स्केचेस बनाने हैं, लेकिन अच्छा स्केच बनाने की जरूरत नहीं है। वो बच्चे सेब द अर्थ का नहीं बनाते हैं, पानी डाल रहा है बच्चा पौधे में, सेब द अर्थ, है ना, उस टाइप का। तो जिस बच्चे को कलर भरना भरेगा, नहीं भरेगा तो भी नंबर उतने ही मिलेंगे। तो एक पोस्टर डिजाइन करना जिसका फोटो आप मेरे को भेज दोगे, और एक, हाँ कुछ भी करो, सब अलाउ है, क्योंकि कई बच्चों के पास कंप्यूटर नहीं है ना। तो इसलिए बस ये है कि वो गूगल पे ना हो, और गूगल से आपने लिया हो तो बहुत कुछ चेंज कर दो। आप सैंपल ले सकते हो गूगल से फॉर एग्जांपल, है ना, और आपके दिमाग लगा के थोड़ी सा। हाँ, तो वो ऐसा करके दो ही मेरे हैं इन्वायरमेंट के लिए, बहुत ईजी है। और आपका ये लॉगिन हो गया है, मैंने अभी चेक किया, मैं आपको फिर से भेज देता हूँ आपके पर्सनल व्हाट्सएप पे। हाँ, भेज देता हूँ, बस आप क्लिक करोगे तो सब ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो आप सॉल्व कर लेना, और उस दिन अचानक अगर एग्ज़ाम में कुछ गड़बड़ हो ही गई और लॉगिन नहीं कर पा रहे हो, तो जो एग्ज़ाम का टाइम है उसमें मेरे को फ़ोन कर देना याद से, मैं कुछ करूँगा उसके लिए, ठीक है। ओके, सबको बता देना, और यार ऐसा है ये करके देख लो, क्योंकि अचानक उस समय नहीं कर पाओगे, उसी समय सीखोगे तो प्रॉब्लम आएगा। इससे अच्छा आज ही देख लो। कुछ नहीं, 3 या 4 जगह क्लिक करना होता है और एग्ज़ाम सॉल्व हो जाता है। मैंने वो पीडीएफ भी देता हूँ आपको। ओके, चलो बाय। हाँ, थैंक यू।
शेयर कर पाए। ओके, सो आपकी जो असेसमेंट है, असेसमेंट आपको वीगो ड्राइव पे अपलोड करनी है। नॉर्मली आप लोग क्या करते हो, किसी भी पार्टनर के साथ या फैकल्टीज के साथ कुछ डेटा शेयर करने, जो आपको दिख रहा होगा vigodrive.kraken. एक मुझे डॉट सर्वा या ऐड होता है, आपका इतना 5000 या फोल्डर जरूरत नहीं अपलोड, तो आप शेयर, ठीक है। इससे क्या होगा, इसको आपके फोल्ड करके अलग से डेटा सेव करने की जरूरत नहीं है। मे बी नेक्स्ट सेम में या कॉलेज स्टार्ट होने के बाद कभी भी आप